गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई हैव टॉट यू इन द लास्ट पीरियड द एंट एंड द क्रिकेट एंड आई टोल्ड यू हाउ इज द क्रिकेट द ग्रास हॉपर एंड हाउ इज द एंट. द एंट कलेक्टेड द फूड वेन एवर इट हैड टाइम एंड इट न्यू इन रेनी सीजन द एंट विल नॉट बी एबल टू कलेक्ट द फूड. So in advance the ant collected the foods and the cricket, the grasshopper, kept on singing the whole day. He played, he made mischief, he did not collect any food. And when the rainy season came, when the winter came, he went to the ant to ask food. The ant asked him, what did you do when it was summer, when it was shiny, when it was warm? The ant did not give anything to the cricket. Let's see what is there in the next part. On page number 19, says the ant to the cricket. Now see, the ant tells the cricket, I am your servant and also your friend. You can treat me as your servant, the ant is saying. Ant बोल रही है, मैं तुम मुझे अपना नौकर समझो, मित्र समझो. Treat me as your servant or as a friend. But we ants never borrow, we ants never lend. Means हम लोग जो चीटियाँ हैं, मुंगी है, हम लोग ना किसको देते हैं ना किससे लेते हैं. हम अपना अपना खाना, अपना अपना जो कुछ चाहिए हम खुद करते हैं. वी डू नॉट बोरो, वी डू नॉट लैंड. हम किसको ना देते हैं ना किससे लेते हैं. बट टेल मी डियर क्रिकेट, डिड यू ले नथिंग बाय. और वो क्रिकेट को पूछते, क्रिकेट मीन्स ग्रास हॉपर, कि तुमने अब तक जब अच्छा धूप थी, बारिश नहीं गिर रहा था, ठंड नहीं थी, तुमने कुछ जमा नहीं किया, अपने पास कुछ नहीं रखा. डिड यू नॉट कीप एनीथिंग विथ यू. हैज वी हैव केप्ट, यू नो दैट वी हैव गॉट अ फूड, यू हैव कम टू अस. तुम हमारे पास आए हो, तुमको मालूम है कि हमारे पास खाना है. तो हमने गाकर इधर उधर जाकर टाइम पास नहीं किया, हमने खाना जमा किया. वी कलेक्टेड द फूड्स, we never sang, we never jumped here and there, we collected the food because we knew that the cold season is going to come, there will be snow, sab taraf barf girne wala hai, fir apne ko khana nahi milega, isliye humne jama kiya. Tumne jama nahi kiya kya? The ant is asking the cricket. When the weather was warm, quoth the cricket, not I. Aur cricket kya bole, jab garam dhoop kala tha, when it was hot, when it was sunny, when it was not raining, when it was not cold, I did not collect anything. मैंने कुछ भी जमा नहीं किया. My heart was so light that I sang day and night. He's saying my heart was so light in that warm weather. I sang day and night. I did not collect food. I only sang, I only jumped. I went from tree to trees. In the warm season, I did not collect any food. My heart was light. He means to say he was so happy with the warm season. So, totally the whole day, he sang, he played, and he did not collect any food. You sang, sir, you say. Go then, says the ant, and dance a winter away. Now, what you do? The whole summer, the whole warm season, you sang, your heart was light, you were very happy. As the nature was looked gay, you did not think of collecting food. You only sang, you only danced. So, you only sang all the warm days. Now, what you do? You go and dance the winter away. Till the winter is over, when the warm season was there, you sang, you jumped, you played, you did as you like. Now, the whole winter, now you go and dance away. क्या बोल रहे हैं? इतने धूप में
जब अच्छी धूप थी, जब सब सनशाइन अच्छा था, तुम दिन भर गा रहे थे, खेल रहे थे, खाना जमाने का तुमने कभी सोचा नहीं। तो अभी एक काम करो, यू आर सिंगिंग होल वार्म सीजन, नाउ यू गो एंड डांस द होल विंटर सीजन। अभी जब तक ठंडी है, जब तक बर्फ गिर रहा है, तुम जाओ और डांस करो। दस एंडिंग हेस्टली लिफ्टेड द विकेट, दस एंडिंग ही हेस्टली लिफ्टेड द विकेट। उस मुंगी ने क्या किया, उसकी बात खत्म करते हुए जल्दी से गेट बंद कर दिया। विकेट मीन्स द गेट ऑफ अ कंपाउंड, उसके घर का गेट बंद कर दिया। एंड आउट ऑफ द डोर टर्न द पुअर लिटिल क्रिकेट, और उसके घर के गेट के बाहर उस ग्रास हॉपर को, क्रिकेट को हकाल दिया। फोक्स कैन कॉल दिस अ फेबल, फोक्स इसको फेबल, फोक्स क्या बोलते हैं, फेबल्स, फोक्स मीन्स द पीपल हु क्रिएट स्टोरीज, द फोक्स लाइक वी आर पीपल, देर अदर पीपल इन द विलेजेस इन द ओल्डन डेज दे वर कॉल्ड फोक्स एंड दे से इट इज़ अ फेबल, ये स्टोरी है, आई एम वॉरंट इट इज़ ट्रू, और मुझे लगता है ये सही नहीं है। सम क्रिकेट्स हैव फोर लेग्स एंड सम क्रिकेट्स हैव टू, कोई क्रिकेट को, नाकतोड़े को चार पैर होते हैं और किसको दो होते हैं। सो दिस इज द स्टोरी ऑफ द एंट एंड क्रिकेट, वेयर द एंट कलेक्टेड द फूड इन व्हेन इन द वार्म सनी सीजन, थॉट ऑफ द विंटर बिकॉज इट न्यू दैट व्हेन द विंटर विल कम एवरीवेयर इट विल बी कोल्ड, स्नो विल फॉल, एंड द एंट्स न्यू दैट देयर विल बी नो चांस टू कलेक्ट द फूड। बट व्हेन इट वॉज वार्म एंड सनी द क्रिकेट, यू नो ग्रास ऑपर, नाकतोड़ा तुमने देखा होगा, दिन भर उड़ते रहता है, एवरी टाइम इट्स फ्लाइंग फ्रॉम हियर दिस प्लांट टू दैट, ही इज नॉट बॉदर टू कलेक्ट द फूड। एंड एट लास्ट व्हेन द विंटर केम ही वेंट टू द एंट एंड द एंट डिड नॉट लेंड हिम, कुछ नहीं दिया, डिड नॉट गिव एनी फूड, इंस्टेड ऑफ दैट ही हंटेड द क्रिकेट, उसने क्रिकेट को, ग्रास ऑपर को हकाल दिया। एंड ही सेड नाउ यू आर सिंगिंग ऑल द वार्म सनी डे, नाउ यू गो एंड डांस द फुल विंटर। थैंक यू चिल्ड्रन, दिस इज द एंड ऑफ द पोएम। नाउ देर आर ऑन पेज नंबर 19, यू सी दैट यू लर्न दिस पोएम। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।